हेलो फ्रेंड्स, हमारे पास देखिए कितने सारे अमेजिंग टॉय है। चलो आज हम इन्हें देखते हैं। वाह, ये तो बहुत बड़ा ट्रक है। इसे कहते हैं माइनिंग ट्रक। येलो कलर का माइनिंग ट्रक। ये वेरी नाइस। वाह, ये है ब्लू कलर की कार ट्रक। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। वाह, 1 2। ये तो रेड कलर की भी कार है, इसके अंदर व्हाइट कलर की है। 1 2, वेरी नाइस। वाह, ये है ट्रैक्टर, ग्रीन कलर का ट्रैक्टर। वाह, ये तो बहुत अमेजिंग दिख रहा है। 1 2, वेरी नाइस। वाह, ये है ऑटो रिक्शा, ग्रीन एंड येलो कलर का ऑटो रिक्शा। वाह, वाह, ये तो बहुत सुंदर है। 1 2, वेरी नाइस। वाह, ये है गार्बेज ट्रक। ग्रीन एंड ऑरेंज कलर का गार्बेज ट्रक। ये तो बहुत सुंदर है। वाह, वेरी नाइस। वाह, ये है रेड कलर की बस। वाह, ये तो बहुत सुंदर दिख रही है। 1 2, वेरी नाइस। वाह, जेसीबी। ये तो बहुत सुंदर है। वाह, येलो कलर की जेसीबी। वाह, वेरी नाइस। वाह, सैंड ट्रक, येलो कलर का सैंड ट्रक। ये तो बहुत सुंदर है। वेरी नाइस।